Hi guys, this is Vanishika. Welcome back. Today's video is about street shopping haul just under 300. Yes, can you imagine buying those great fashionable clothes just under 300? Yes, you can buy just street shopping. I'm from Kolkata and yahan ka street shopping places are Goriahat and Esplanade. These two places are best for street shopping. Aapko kuch bhi mil jayega, sab kuch mil jayega basically. Theek hai, bahut hi affordable, bahut hi kam prices mein. And bahut log pasand nahi karte street shopping, street clothes kharidna because they are not very good in quality. I actually prefer street shopping because mujhe acha lagta hai, you know. इतने कम प्राइसेस में वो उसे ढूंढ ढूंढ के अच्छे से पीस निकालना जो एकदम माइंड को वाव कर देगा लाइक काइंड ऑफ लाइक दैट एंड इट फील्स रियली सेटिस्फाई कि मैं इतनी कम प्राइस में इतना ढूंढने के बाद मुझे एक ऐसा पीस मिला जो मुझे कहीं नहीं मिलेगा. इट फील्स अ रियल ग्रेट सेटिस्फैक्शन एंड ऑल्सो देर इज़ नथिंग रॉन्ग वेयरिंग you know old clothes or used clothes because clothes is something it should be recycled, it should be reused, it should be restyled. It is not luxury ki usko aap ek bar pehne to phek diya aur uska kuch nahi kiya. It is a waste of money, clothes, fiber and nature. It's a waste of nature. Right now I'm gonna try all the clothes and like this is the first time I'm trying after I bought them. Also main dekhungi ki ye fit ho raha hai ya acha lag raha hai, to either I will keep it or I will return it. So let's see and let's get started. First wala jo hai wo hai ye velvet ka pant. This pant, it's velvet and cotton mixed hai. It's a full length pant. मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा. मुझे इसका इसमें कोई भी दाग या फिर कुछ भी ऐसा कुछ भी नहीं है. दिस इज़ अ वेरी कम्फर्टेबल पैंट आई बॉट, यू नो, ट्रैक पैंट की तरह है. सो एंड इट कॉस्ट मी 250 बेसिकली. इट वॉज अ फिक्स प्राइस, सो या इट कॉस्ट मी 250. सेकेंड वाला जो है वो है ये ऑरेंज ड्रेस. इट्स अ मिडी ड्रेस एंड the reason I love this dress, oops, उल्टा है, sorry, सीधा कर लेती हूँ. Okay, so the reason I love this dress is because it fits so perfectly. That is the main concern कि जब मैं खरीदती हूँ मुझे एक ही concern होता है कि ये मुझे fit होगा या नहीं. That is the main concern. But it fits perfectly and I really love this. I can wear as an ethnic or as a style it as a western. I can do anything with this. It's so versatile. और इसका color भी orange है लेकिन बहुत light orange है and बहुत ज़्यादा soothing है and it cost me just 200. It cost me just 200. Yes. So really loved. Next वाला जो है ये मैं बहुत actually बहुत बहुत time से मैं ढूंढ रही थी. इस mesh top. So basically ये full length, full sleeve mesh top है. So what was the price of this mesh top? It's just 50 rupees. Yes. So it is in and actually it is in very good quality. कोई भी holes या फिर कुछ भी नहीं है. बहुत ही अच्छा quality में मुझे ये मिल गया. भगवान. Okay. So अभी मैं दिखाने वाली हूँ tops. And all these tops I bought from one shop and all of those cost like 100 rupees. Each top का प्राइस 100 rupees. ये क्रॉप टॉप, येल्लो क्रॉप टॉप, इट्स अ येल्लो क्रॉप टॉप. ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया है बिकॉज ये 100 rupees में मिल रहा है. लाइक वाह, इसका मटेरियल बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत सॉफ्ट भी है. सो दिस इज़ द बेस्ट वन. इट्स माई फेवरेट फ्रॉम ऑल ऑफ देम. ये भी एक क्रॉप टॉप ही है. दिस इज़ अ क्रॉप टॉप अगेन एंड आई रियली लाइक द प्रिंट्स. इट्स डाई प्रिंट्स. मुझे ये प्रॉपरली फिटेड भी है एंड इसका जो टेक्स्चर है ये इतना सॉफ्ट है तो मुझे ये बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है. उसके बाद ये वाला टॉप है. इसका बैकलेस है, लाइक पीछे से रिबन है टू टाई इट एंड आई रियली लाइक द कलर. बहुत ही सूदिंग, बहुत ही लाइट कलर है तो ये एज अ टॉप वेस्टर्न वेयर कुछ भी पहन सकती हूँ. सो आई रियली लव दिस. दूसरा वाला जो ये वाला है, दिस इज़ ऑल्सो अ टॉप. ये अभी ऐसा दिख रहा है बिकॉज इट्स नॉट, यू नो, आयरन. बट मुझे ये खास पसंद नहीं आया बिकॉज इट्स लाइक हैंगिंग देयर. सो आई डोंट लाइक इट. जब मैं खरीदी थी तो मुझे अच्छा लगा था ये बेसिकली, बट अभी पहनने के बाद ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है. सो आई विल रिटर्न दिस वन. आई विल रिटर्न. लास्ट वाला जो टॉप है वो है ये, दिस येल्लो टॉप. सो आप जब पहनोगे ये पीछे वाला
फिक्स्ड हो जाएगा, ये किसी भी साइज के कोई भी लोग पहन सकते हैं, शोल्डर साइज के। सो दिस इज ऑल्सो अ रियली रियली नाइस टॉप। इसका कलर बहुत ही अच्छा लगा मुझे, येल्लो कलर। अभी दिखाते हैं ड्रेसेस। तो ये वाला एक लॉन्ग ड्रेस है, ये पूरा प्लेन ड्रेस है, इसमें कुछ भी ऐसा खासियत नहीं है, बट व्हेन आई वोर इट आई रियली लव्ड इट बिकॉज इस ये आई कैन स्टाइल एज एन एथनिक, ऑल्सो आई कैन स्टाइल एज अ यू नो फ्यूजन, एंड ऑल्सो आई कैन स्टाइल एज अ वेस्टर्न। ये सब में जाएगा, सब में इस बहुत अच्छे से जाएगा। ये बहुत ही अच्छे से फिट भी हो गया है मुझे, इसका क्वालिटी भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। ये दिस इज़ अ सिंथेटिक क्वालिटी, ऑब्वियसली गर्मी लग सकता है बिकॉज इट्स नॉट कॉटन, बट आई रियली लव द कलर क्वालिटी टेक्स्चर एवरीथिंग। सो इसका प्राइस मुझे पड़ा है 200। नेक्स्ट जो है वो है ये टी शर्ट वाला ड्रेस। दिखने में टी शर्ट ही है बिकॉज देर आर बटन्स फ्रॉम द टॉप टू दी बॉटम, एंड ऑल्सो द प्रिंट्स इट्स अ टी शर्ट प्रिंट, सो ये पूरी एकदम टी शर्ट ड्रेस जैसा होती है वैसा ही है। तो ये मुझे थोड़ा टाइट हो रहा है हाथ में सिर्फ, बट आई थिंक आई एम गोना कीप इट बिकॉज आई रियली रियली लव दिस वन, सो आई एम गोना कीप दिस। एंड इसका एक बटन में बाद में ये मैंने नोटिस किया आफ्टर आई बॉट दिस, इसका एक बटन यहाँ पे मिसिंग है, सो आई एम गोना फाइंड आउट द बटन फ्रॉम स्टोर्स, लाइक अगर मैचिंग बटन मिल जाए तो फिर अच्छी बात है। और मैं क्या करूँगी, इसका जो ऊपर वाला बटन है, ऊपर वाला ऐसे करके तो मैं नहीं बांधती, बहुत ही सफोकेटिंग लगता है, तो वो वाला ही मैं यहाँ पे मिडिल में डाल दूँगी। सो दैट इज़ द ओनली डिफेक्ट आई कैन फाइंड इस वाले ड्रेस में, और तो कोई डिफेक्ट मुझे नहीं मिला है अभी तक। सो आई थिंक आई एम गोना कीप दिस एंड इट कॉस्ट मी अगेन 200 rupees। नेक्स्ट वाला जो ड्रेस है वो भी यही टी शर्ट वाला ड्रेस है। इसका एक्चुअली मैंने ये बहुत ही टाइट हुआ है मेरे को, एंड आई वॉज अनएबल टू वेयर दिस बिकॉज ये चेस्ट में मुझे एकदम फिट नहीं हो रहा था, सो आई एम गोना रिटर्न दिस, इट ऑल्सो कॉस्ट मी 200 rupees। मुझे एक्चुअली अच्छा लगा था जब मैं ये खरीदी थी, क्योंकि इट्स अ नॉर्मल शॉर्ट ड्रेस एंड ऑल्सो कम्फर्टेबल लगता बिकॉज इट्स कॉटन, बट ऑब्वियसली फिट नहीं हुआ तो कुछ कर नहीं सकते। नेक्स्ट वाला जो है दैट इज़ दिस टॉप विच इज़ ऑल्सो कैन बी वेयर एज अ ड्रेस, शॉर्ट, वेरी शॉर्ट ड्रेस, एंड ये एक्चुअली मुझे बहुत पसंद आया था एंड आई थॉट कि ये मुझे फिट होगा, लेकिन सरप्राइजिंगली ये मुझे फिट नहीं हुई। ऑब्वियसली आई हैव टू रिटर्न दिस बिकॉज ये इट्स नॉट गेटिंग फिटेड, सो सैड। लास्ट वाला जो है वो मेरा सेकेंड फेवरेट है पूरी जो भी मैंने शॉपिंग किया है उसका, दैट इज दिस स्कर्ट। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि स्कर्ट के साथ ये ऊपर दे हैव दिस सस्पेंडर्स विच मेक्स द स्कर्ट लुक्स वेरी वेरी शीक, एंड आई रियली रियली लव्ड इट। ये अभी ना इसके ऊपर थोड़ा फर फर हो गया है, इसको मुझे ब्रश करना पड़ेगा बहुत अच्छी तरीके से, देन ओनली, एंड देन अगेन मुझे वॉश करना पड़ेगा, देन ओनली आई कैन यूज़ इट। बट मैं जब इसको देखा आई वॉज लाइक आई हैव टू बाई दिस, सो आई कुडंट स्टॉप माई सेल्फ, या सो दिस इज़ द वन एंड इट कॉस्ट मी 200 rupees। दैट्स इट गाइज, दैट्स द एंड ऑफ माई वीडियो। इफ़ यू लाइक इट देन प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना, एंड इफ़ यू न्यू इन माई चैनल देन प्लीज़ सब्सक्राइब करना। एंड इफ़ यू डू स्ट्रीट शॉपिंग, एक टिप्स मैं दूंगी कि हमेशा ये देखना कि क्वालिटी अच्छा है या नहीं, या फिर कुछ होल्स है या नहीं। इफ़ देर इज सम डैमेज अनअवॉइडेबल देन डोंट बाई इट, लाइक कोई होल है जो आप फिक्स नहीं कर सकते या फिर कोई दाग है जो आप नहीं रिमूव कर सकते, देन डोंट बाई इट, इज जस्ट गोना बी वेस्ट ऑफ योर मनी। सो दैट इज़ इट, एंड ऑब्वियसली ये दिमाग में रखना कि जो भी आप खरीद रहे हो ये इतना हाई क्वालिटी नहीं होगा, लाइक ब्रांड्स जैसे हम मॉल्स में खरीदते हैं, इट दिस इज जस्ट वेरी लो क्वालिटी। आई नो आई अंडरस्टैंड, बट यू हैव टू थिंक कि अगर आपको पसंद है ऐसे पहनना या फिर आपको कोई प्रॉब्लम, देन यू कैन गो एंड बाई फॉर दिस। इफ़ यू थिंक दैट नो आई डोंट वॉन्ट टू वेयर दीज काइंड ऑफ क्लॉथ्स, आई वॉन्ट टू वेयर ब्रांडेड क्लॉथ्स, देन दैट इज़ ऑल्सो फाइन, दैट इज़ ऑल्सो ओके। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज़ टू शॉप and be happy. Yes. So anyway, I will see you in my next video. Till then, stay safe, stay happy. Bye bye.